देखो फ्रेंड, हम आप लोगों को बहुत अच्छी चीज दिखाने वाले हैं। आप ये देखो, हमारे भैया खाना बना रहे हैं। जिन गाँव को घर में खाना बनाने की जरूरत हो तुम्हारे भैया को बुलाया, जो सब काम कर देगा। ठीक है, काम कर दिया तू। रुपया लगे हैं, बस रुपया लगे हैं। कितना रुपया दिए बता? चावल 100 रुपया है। चावल बनाने के 100 रुपया लगे हैं। कौन सा चावल बन रहे हैं? एक प्लेट 100 रुपया की। और रोटी? रोटी 10 रुपया की।